तो फ्रेंड्स, मेरा जो ऑर्डर था फ्लिपकार्ट से मैंने किया था वो आ चुका है। और इस ऑर्डर में मैंने एक ट्राईपॉड मंगाया था जो काफ़ी सस्ता था। ये 190 रुपये उसकी प्राइस थी और डिलीवरी चार्जेस के साथ मुझे 226 रुपये का पड़ चुका है। और वो आ चुका है, मैं आपको एड्रेस भी दिखा देता हूँ। ये मेरा नाम है निशुपाल, हाउस नंबर 6 और ये इधर रूपनगर में आ चुका है। मैं आपको इसकी ये भी दिखा देता हूँ। इसकी कॉस्ट 226 लिखा हुआ है, वो एक्चुअली थोड़ा मिट गया तो इसका 225 लग रहा है। तो भाई ये ट्राईपॉड मंगाया और इसकी अब करने वाला हूँ मैं अनबॉक्सिंग आप सबके सामने। भाई चलिए फिलहाल अब इसे काट लेते हैं। मेरे पास ये कट रहा है। तो भाई अब हमने ट्राईपॉड निकाल लिया है। ये इसका माउंट है जिस पर हम मोबाइल कनेक्ट करेंगे और ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। ये नहीं कि ऑनलाइन सामान बेकार ही होता है, ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। और भाई ये ट्राईपॉड चाइना से बन के आया हुआ है। ये इसके नीचे एक स्क्रू लगने की जगह है जहाँ से इसे हम इस ट्राईपॉड के साथ फिट करेंगे। भाई ये इसका कवर भी काफ़ी अच्छा है और ये हमारा ट्राईपॉड। तो भाई देखने में तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो फ्रेंड्स आप ध्यान से देखो, इसके इधर साइड में ये ग्रीन कलर का लेवल डिटेक्टर है। मतलब ये हमें बता देगा कि ट्राईपॉड सीधा खड़ा है कि नहीं, ताकि कई बार ऊबड़ खाबड़ जगह पर ट्राईपॉड खड़ा करना होता है तो उसके कारण हमें लेवल मेजरमेंट का अंदाज़ा नहीं होता। तो इससे हम लेवल मेजरमेंट भी रख सकते हैं। भाई काफ़ी अच्छी क्वालिटी का ट्राईपॉड लग रहा है। ये देखिए, ये जो बीच में जहाँ से ये पानी की जगह है यही हमें लेवल मेजरमेंट बताती है। अगर ये बीचों बीच है तो इन्हें ट्राईपॉड सीधा है। तो भाई ये इसकी स्टिक है, मतलब ये बीच में से इसे लंबा कर सके आगे वो। तो भाई खुलने के बाद ये ट्राईपॉड को जिस तरीके का है और काफ़ी हाइट है इसकी, अच्छे भी जिससे वीडियो अच्छी बन सके। वही इसके लॉक हैं, जो इसके लेग लॉक हैं, मतलब जहाँ से हम इनकी लेग को छोटी बड़ी कर सकते हैं। देख रहे होंगे मैंने ये लॉक खोला तो इसकी लेग अंदर को आ गई। अब मैं इसे बाहर की तरफ खोल के इस लॉक को यहाँ से वापस लगा देता हूँ। जब आपने एक बार इसका लॉक लगा दिया इनकी लेग के तो ये वहीं सेट रहता है, ये वहाँ से हिलता नहीं है। तो भाई ये सबसे सस्ता ट्राईपॉड है ऑनलाइन। ऑफलाइन तो आपको ये महंगा ही मिलेगा, लेकिन ऑनलाइन ये मैंने 190 रुपये खरीदा है। बस 36 रुपये इसके डिलीवरी चार्जेस के लगे हैं। मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से जाके से परचेस कर सकते हैं। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो को लाइक जरूर करना।